गुनीत, क्या कर रहे बेटा? क्या हो रहा है? दादी के पास गए थे? दादी ने क्या बोला है? दादी क्या बोली है? गुनीत, दादी क्या बोली है? बेटा को खांसी आ रहा है। खांसी आ रहा है? कैसे आती है खांसी? खांसी कैसे आती है? ऐसे आती है? ऐसे? ऐसे नहीं आती है खांसी। कैसे आती है खांसी बताओ? कैसे आती है बेटा खांसी? कैसे आती है? दादी के पास कैसे डांट गए? खांसी आ रहा था। अच्छा ऐसे नहीं आती थी। गुनीत, खांसी कैसे आती है? ओ लड़का, दादी को डांटे हो? कैसे डांटे हो बताओ? गुनीत, कैसे डांटते हो दादी को? इससे डांटते हो? ऐसे? अच्छा, तो गाइस ये लड़का का तबीयत थोड़ा डाउन है, इसलिए खांसी आ रहा है। तो आपके अगर पास भी अगर बच्चे हैं तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, लहसुन है उसको छील करके कड़ू के तेल में, ओरिजिनल वाला कड़ू के तेल में आप उसको गरमा के उसको भून करके उसमें पीस करके मतलब बच्चे को तेल छान करके पिला सकते हैं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी और कफ वाली भी खांसी रहेगी वो भी ठीक हो जाएगी। हाँ बेटा, हाँ, देसी इलाज है, एकदम परफेक्ट। 2 दिन में एकदम ख़त्म हो जाएगी पूरी खांसी, कफ के साथ में जो भी खांसी होगी सब खत्म हो जाएगी। इसको भी खांसी आती है तो मम्मी पहले ज़माने की लेडी हैं तो वो बताती हैं, तो वही इलाज होता है। डॉक्टर का इलाज सक्सेस नहीं होता है, भाफ देते हैं, बहुत सारा खर्च बताते हैं, फिर भी कोई काम नहीं करता है। हाँ हाँ, हाँ हाँ, लड़के का खर्च आता है बहुत ज़्यादा। दादी को कैसे डांटते हो बेटा? दादी को कैसे डांटते हो? गुनीत, कैसे डांटता है मेरा लल्ला? अरे पूरा रजाई उठा दे रहे ऊपर। आज मम्मी का तबीयत खराब है बेटा। हाँ हाँ, दूध मत पीना, ठीक है? दूध नहीं ना पीना है, नहीं पीना है ना दूध। दूध नहीं पीना है, मार खाओगे तब। हाँ, मम्मी का तबीयत खराब है ना, इसलिए बोल रहा हूँ। दूध नहीं पीना है। अच्छा बच्चा है, अच्छा बच्चा है। हाँ हाँ, गुड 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 गुड। क्या हो रहा है बेटा? लड्डू बांध रहे हो क्या? लड्डू कैसे बांधते हो बेटा? कैसे बांधते हो गुनीत? लड्डू कैसे बांधता है लड़का? लड्डू कैसे बांधते हो? दादी से खूब बात किया गया था, दादी को डांट रहा था। करे कैसे डांटते हो दादी को? आज इसकी मॉम का तबीयत डाउन है, फीवर हो गया उसको। मारेगी दादी तुमको, बहुत मार मारेगी। हाँ, खूब डांटते हो, जाओ डांटो। मार के ये इसे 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 फोड़ देगी। नो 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 बाबू लाला, बेटा मैं मारा नहीं हूँ, मारा नहीं बेटा। दादी कैसे मारती है? दादी कैसे मारती है बेटा? चलो छोड़ो, जाने दो, इसको दूध पिला दो, सो जाएगा, रात भर डिस्टर्ब करेगा।